जो मैंने चैलेंज डिसाइड किया है। इफ यू मेक आई एम गोना किल यू। हार गए चैलेंज? नहीं, हार गए। बाय बाय। ची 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 बाय। Deepshika Jha and welcome back to my YouTube channel, and this is Siddharth Jha from Siddharth Jha Vlogs. He makes videos about car information and every boys type which I don't have any information about. Right. तो आप इसके videos देखना if you want to know. ऐसे लोगों के लिए मैं बनाता हूँ वीडियो। So today we have decided कि हम दोनों मिलकर एक गेम खेलेंगे जो मैंने चैलेंज डिसाइड किया है। तो what we'll do today, हम दोनों ने 7 chits पे लिखा है कि what do we want to make each other eat. But the twist is we will mix all the chits together. तो हो सकता है कि हम जो दूसरों को खिलाना चाहते हैं हमें खुद भी खाना पड़ जाए। So और अच्छी चीजें भी है और बुरी चीजें भी है। मेरी सारी बुरी है। तो अब हम लोग, तुम्हारा चिट्स तैयार है? हाँ तैयार ही है। So अब हम लोग चिट्स को रख लेंगे बोल में and we'll mix it. Put it. Okay. So अब हम लोग एक एक चिट पिक करेंगे, हम नहीं देखेंगे। अब मेरी सिस्टर बैकग्राउंड में है, वो फिर हमारे लिए चीजें लेके आएंगी और हमें तभी पता चलेगा क्या है जब विल हैव इट हियर, बट विल हैव अ चांस टू एक्सचेंज इट। जब हम चिट शो कर देंगे उस टाइम हमसे पूछेंगे हम एक्सचेंज करना चाहते हैं तो विल डू इट, अदरवाइज जो किस्मत में है तब तक हमें पता नहीं होगा कि चिट में हमें मिला क्या। लेट्स स्टार्ट द गेम, हियर वी गो। पूछना तो होता नहीं है, गेस्ट अपीयरेंस हूं मैं, मुझसे पहले पूछना चाहिए कि जाना आपको उठाना है क्या। ओके देखना नहीं है, एक्सचेंज करना तुम्हें करना है। हाँ। मुझे एक्सचेंज करना है इसके साथ। ओ हो गया, करना है तो करना है। आपने मुझसे पूछा तो मैं करना है यार। एक की चलेगी ना, अगली बार आपकी चलेगी। तो एक्सचेंज करना है, ठीक है। अगली बार मेरी चलेगी इफ आई वांट टू, ठीक है। अब दिस इज माइन एंड ये आपके हाथों में मेरी अमानत है। अब देखते हैं क्या आता है, क्योंकि वी हैव रियली नो आइडिया कि मैंने क्या लिखा है और इसने, मतलब नहीं मुझे पता है मैंने क्या लिखा है, इसको नहीं पता कि मैंने क्या लिखा है और मुझे नहीं पता कि इसने क्या लिखा है। और लेट्स जस्ट होप मेरे पास मेरा आना चाहिए, बिकॉज मैं वो सब चीज़ें होपफुली खा सकती हूँ। लेट्स जस्ट वेट। होपफुली, क्योंकि मैंने ना बहुत अच्छे से चीज़ें लिखी है तो तुम नहीं खा पाओगे। मैंने ना सोच के लिखा है कि बंदा क्या क्या नहीं खाना पसंद करेगा और मैंने वो हर चीज़ लिस्ट में लिखी हुई है। मैंने ऐसा नहीं किया। हमारा ब्रदर्स टैग की भी ऊपर वीडियो है, वो यहाँ पे एक लिंक आ रहा होगा, प्लीज डू चेक आउट। बहुत एंड मजा टू चेक आउट माय लास्ट वीडियोस टू। ये करेले का जूस है, नूनी का जूस है। मैंने क्यों एक्सचेंज, मैं इसलिए एक्सचेंज नहीं करना चाहती थी। खाना शुरू हो गया, इसके पास नमकीन था, आलू भुजिया का, और मैंने नोनी जूस लिखा था। इट इज अ काइंड ऑफ फ्रूट, ठीक है, व्हिच आई नेवर ड्रैंक इन माय लाइफ, व्हिच वाज मेंट फॉर हिम टू ड्रिंक। फ्रूट व्हिच यू नेवर ड्रैंक। जूस भाई नहीं यूज इट। फ्रूट इट इज अ टाइप फ्रूट। दूंगी कोई फायदा नहीं था फुटेज लेकर। तो खाने के बाद मिलूंगा, मैं तो जानवरों की तरह खाता हूं। ऐड कर देना। इतना बुरा नहीं था, सब मीठा है, इतना बुरा नहीं था ये। दूसरा वाला सबसे अच्छा है। अब मैं तो एक्सचेंज नहीं करूंगी। लास्ट वन एक करेले का जूस। हां ठीक है, बहुत खा लिया, दे दो आप। एक करेले का जूस भी, क्योंकि जिसने पूछा ये करेले का है या नोनी का, तो एक दिन ने बता दिया कि ये में क्या लिखा हुआ है। डज इट मैटर, आएगा तो उसको खाने पड़ेगा। मैंने बता दिया कि अगली जगह एक दिन और मच टाइम लेट्स हैव अनदर चेक। देखिए ना, दो है यार, एक में क्या करना है। मुझे नहीं, मुझे करना है, मुझे नहीं करना, मैं नहीं करूंगी। इस पर मेरा कॉल है। कब तक अपना पुराना खत्म करते हैं। आई होप अच्छा है ना ये। बस ना, मोटे कितना खाएगा। रख दे वापस साइड में, मुझे नहीं खाना वैसे भी। ब्रेक है। कैमरामैन जल्दी लाओ, सॉरी कैमरा गर्ल। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके चिट से ना बेकार बेकार आएगा। फिर एक कप आया, प्लीज मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए नहीं है। सिद्धार्थ करेला का जूस ये अभी मैंने बोला था कि करेला का जूस मुझे ना है।
So he बेटर है ये got mid cheese. 2 आपने 2 लिखा था मैंने सब कुछ मेंशन किया स्पेसिफिक कितना चाहिए. मैं- I hate करेला. I genuinely. ओह गुड नहीं है. ये दोनों मेरा था. चलिए मेरा ही था, ये भी मेरा ही था. Sorry सिद्धार्थ. मुझे नहीं मालूम था आपके पास आएगा. मुझे लगा था मेरे पास आ जाए. अपनी गर्लफ्रेंड को याद कर रही है. सर कैमरे को अपनी आंखें दिखा. दिखा. पानी दो उसको यार. थर्ड. ऊपर नहीं करना. एक्सचेंज नहीं करना. अच्छा एक्सचेंज नहीं करना. That's called I am nice. Now it's revenge time for Siddharth. 1 spoon of black pepper ये and 2 spoon oats. Oh 2 shit. spoon oats Karma is a bitch. ये Okay. ओट दीदी ने लिखा था ब्लैक पेपर मैंने लिखा था We can't rotate the camera. ओ ये मेरी मिर्ची को न्यूट्रलाइज कर रहा है. किशमिश. ये कौन हो रहा है? इसने बहुत ज़्यादा मुझे राहत पहुंचाई है. Okay, next. Now it's a fourth time. So let's. Okay. Guys, do you want to exchange it? Give to my last call. ये भी ना बहुत I don't want to अजीब सी exchange चीज it. होती है नो ये क्या है? Oh, लेमन जूस दालचीनी ये दोनों मैंने लिखे थे. और काली मिर्च पे Not that bad. ये पत्थर से खाना पड़ता. पत्थर मतलब हार्ड ऑब्वियसली. ये वीडियो बहुत ही अच्छा बनते जा रहा है. अभी अच्छी चीज़ तो आई नहीं है. बात तो ये है. मैंने क्या बदबू उसकी दालचीनी की एक्चुअली वो ना बाइट करने के बाद शायद से ना उसकी बहुत गंदी स्मेल है. वो गंदी गंदी इन द सेंस मतलब खाने में जो स्मेल आती है मैं क्या बताऊं मैं. आधी अच्छी आधी बुरी अजीब सी. let's have the five. कर्मा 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 है कर्मा ये चीज नहीं करना. मुझे नहीं करना एक तो कर लेते हैं नहीं यार इस बार मेरी बारी थी करना है मुझे एक्सचेंज चुप कर यार. मुझे करना एक्सचेंज हो गया मैंने नहीं करना. ठीक है नहीं करती एक तो काली मिर्च खाई है ऊपर से दाल. आप पता क्या यहाँ तक मेरा धुआं आ रहा है. दालचीनी मुझे नहीं पता कैसा टेस्ट करना है बहुत गंदा वाला है बात दालचीनी का नहीं है. काली मिर्च के ऊपर दालचीनी हाँ वो मेरे एक्चुअली मुझे ना मेरे कान से लगा धुआं निकलने वाला है. इट्स लिटरली इट्स हैज बिकम Do you want to give up, bro? I don't want to give up, bro. एक- What the hell? चिल्ड वाटर ये मैंने लिखा है और ये क्या है ये भी मैंने लिखा है. ये है गुलाब जामुन की चाशनी. थोड़ा और बाकी है, छोटा सा. पर ये मालूम है, है मतलब आधा Oh सिप my आधा God. सिप. दीदी को भी पता है 2 चीजें क्या बाकी हैं. मुझे भी पता है 2 चीजें क्या बाकी हैं. मेरी 2 1 2 मुझे याद नहीं क्या बाकी. जल्दी खत्म करो यार. 6 मैंने फोल्ड नहीं किया. आ गया
मेरा नहीं है, प्लीज बोलो मेरा नहीं है। 5 green chilies. ये है zucchini, ठीक है। एंड थैंक्स टू माई सिस्टर, उसने मेरे लिए बहुत प्यार से काट के लेके आई है। नहीं, मम्मा काट के लेके आई, नाच रही है पीछे। अब खा बेटा, 5 green chilies. कर्मा इज अ बिच, मिर्ची खा तो। लास्ट, मुझे पता है दोनों में क्या लिखा है। अच्छी चीज है दोनों, क्या? अच्छी चीज है दोनों। एक थोड़ी अजीब है, थोड़ी मैं एक्सचेंज नहीं करूँगा। नहीं करना एक्सचेंज, शायद से करना एक्सचेंज। मैं नहीं करूँगा। लास्ट, सबका वक्त सेम नहीं रहता, वक्त बदलता रहता है। You want to give up? I want to give up. Do you want to give up? No. You know what things are there, right? What are the things? Tell me. Why should I tell you? एक में 5 biscuits और एक में 1 teaspoon जीरा। अब वो पता नहीं वो मेरा जाता है, दीवार जाता है। तुम गिव अप कर दो, तुम्हारी हेल्थ खराब हो गई है। 500 का मुझे दे दो। 500 है क्या? 500 की तो बात है। नहीं क्या क्या क्यों? आप क्यों कर दीजिए? एक प्लेट मोमोज की बात है। देखो 500 का देखो आप ये प्लेट चिकन मोमोज होगी, उसके साथ आप ये फिल्म मंगा सकती हो। देखिए 500 में दूंगा, मैं थोड़ा अपने लिए भी ले सकता हूँ। अगर आपके पास जीरा है तो गिव अप करोगी? नहीं तो खाऊंगी, बस हो गया खत्म। मेरे पास जीरा तो मैं खाऊंगा। तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। गिव अप मुझसे जीरा से नहीं होगी। 500 मुझे दे दो। तूने मेरे साथ चीटिंग तो नहीं की है? मम्मी का सपना वीडियो आप एडिट करोगे। एडिट क्या करना, चीटिंग तो नहीं की है। जीरा कौन लिखता है भाई? केले का जूस, नोनी का जूस, ओट्स कौन लिखता है? So guys, no one give up. I'm not getting this momos or 500 rupees. But I really enjoyed this game. Next time, no chilies. I hope you loved the video, and if you did, hit like button, share it. Please share it. My channel's link is link अपनी is channel in का the promotion करता है। description Bye. box below. Please share my video, like my video, subscribe my channel, Link and नीचे, link नीचे, like us. link नीचे, Like us. link नीचे है। I hope you have enjoyed the video. Please do share, like, Link subscribe, and hit the icon button to give a notification. Bye bye.